नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमन बिश्नोई और ये मैंने ऑर्डर किया था अमेज़ॉन से। एक ये वॉच है, तो ये इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसमें क्या निकलेगा। कहीं कोई यार बम्बू ना निकल जाए। ये यहाँ पर पिनें लगी हुई हैं, मुझे ऐसा लगता है डाकघर वालों ने चेक किया है कहीं कोई बम बुम ना हो। तो ये देखो, ऑर्डर किया था मैंने, ये मेरा एड्रेस दिया हुआ है इसमें। तो अब इसको देखते हैं। ये वाओ, नाइस पैकिंग, अच्छा है। पहले ही देखते हैं इसमें क्या क्या है। ये बॉक्स है एक, तो इसको रखते हैं एक बार। इसमें देखते हैं क्या है। इसमें एक शायद कोई वारंटी कार्ड है, पता नहीं क्या है। कैसे खुलेगा ये? ऐसे ये है, और तो कुछ नहीं है। ये बिल है, ये देखो amazon.in, ये बिल फोक्स कैमरा, ये आया हुआ है यहाँ से। ये मेरा ऑर्डर। ओके, अब इसको खोलते हैं बॉक्स को। इसको खोलते हैं। टेप टूप अच्छा किया है अमेज़ॉन वालों ने भी। खुल ही नहीं रहा है। खुल गया। बॉक्स तो अच्छा है। ये बॉक्स है, ये है, ठीक है। ये फेसबुक पर इनका अकाउंट भी बता रहे हैं क्या है। डिनार वॉच, वाओ नाइस ब्यूटीफुल। काफ़ी महंगी घड़ी है। इसमें क्या कुछ और है? ये घड़ी है। ये देखते हैं अब इसमें क्या कुछ है। ये कुछ ऐसा क्या है, गारंटी कार्ड सा, वारंटी कार्ड है। इसमें वारंटी लिखी गई है। ग्रेट बिग थैंक यू, बहुत बड़े वाला थैंक्स किया है इन्होंने। अच्छा है। अब आ जाते हैं घड़ी पर। ये है, इसमें अच्छी पैकिंग की है। ये है, ये वॉच है, वेरी नाइस, अच्छी वॉच है। सेल भी शायद डाल कर दिया है, चल रही है, अच्छा है, गुड। तो ये दोस्तों, ये मैंने ऑर्डर किया था इसको, ये मेरे पास आ गई है। काफ़ी अच्छी लुकिंग है, देखो, नाइस, वेरी नाइस, चल रही है। ओके, थैंक्स, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।